निकल गई, पता ही नहीं चलने लगा। मामा मामा ये नाव किधर जा रही है? ये तो कोई नई जगह लग रही है। अरे हाँ, मैं तो कभी इधर नहीं आया हूँ। तेज हवाओं के कारण नाव भारी भी हो रही है। सुन, कहीं नाव पलट न जाए। जो मछलियाँ रखी है ना, उसे निकाल के फेंक दे। अंदर से आवाज आ रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे कि कोई चिबा चिबा कर कोई चीज खा रहा हो। लालटेन भी बुझ गया था। मामा, यहाँ तो मछलियाँ है नहीं। अरे मछलियाँ वहीं होंगी, कहाँ जाएंगी? अच्छे से देख। नहीं मामा, यहाँ मछलियाँ नहीं है। अभी मैं टॉर्च से देखता हूँ। जैसे ही मामा ने टॉर्च जलाकर अंदर देखा तो दोनों डर के मारे कांप गए, क्योंकि अंदर वो लड़की नहीं बल्कि लड़की के जगह एक भूतनी थी। मैं अब तुम दोनों को